अभी गवर्नमेंट के पास में नया मार्केट कब बढ़ता है, जब कुछ अनएक्सपेक्टेड होता है। सारी चीजें डिस्काउंट हो जाएगी, सब चीजों का प्राइस अगर है तो फिर आगे फर्दर ऑक्सीजन तो चाहिए मार्केट को बढ़ने के लिए। तो अभी फर्दर जो ऑक्सीजन है वो है खाली लिक्विडिटी। बाकी सब चीजें मोरलेस यहाँ पर मार्केट में मेरे को लग रहा है डिस्काउंट है, कंपनी के पास कितना ऑर्डर है, सरकार का क्या बजट है, कितने का एक्सपेंशन हो रहा है, कितने का क्या हो रहा है, ये सब चीजें अभी सबको मालूम है। सफाई मुझे कुछ नहीं है, इसी बोलकर ऐसे लगता है कि अच्छी बात आने पर भी। और हमारे मार्केट में कहावत भी है कि बाय ऑन रूमर एंड सेल ऑन न्यूज। तो जब न्यूज आती है तो उसके बाद ऐसे भी मार्केट थोड़ा सा, आप देखिए कंपनी की रिपोर्ट पहले भाव बढ़ जाते हैं, फिर कंपनी की रिपोर्ट आती है तो भाव गिर जाते हैं, क्योंकि वो पहले डिस्काउंट में। तो मार्केट अलग है, इकोनॉमी अलग है, इन द सेंस दोनों है साथ में, लेकिन जो रिएक्शन होता है वो मार्केट में पहले हो जाता है चीजों का।